specifically काम हो रहा है उसका कि वो तरफ से कर रहे हैं और Welcome you once again in Kartarpur Corridor, Kartarpur Sahib Corridor, and inshallah in the next about 20 minutes we want to introduce you whatever we have done so far in this 6 to 8 months. So, gentlemen, this is sitting on the screen. Madam, how much is it? This was the concept which came up. And this is how we dreamt. This is how we dreamt that let's make the Kartarpur Sahib Corridor like this. Just to acquaint you, we are sitting at Kartarpur, which is about 4.5 kilometers away from the international border. We will have a visit to Casino Line also. And this is the famous place where we have the founder of the Sikh religion, the Baba Sahib, Baba Guru Nanak, his last abode here. It was a place where he spent his maximum time of his life, about 18 years, and died here. And he has his grave and also has samadhi as per the Sikh religion over here. Why we are doing it in so quick way? Because big anniversary is coming up, and on 9th November, inshallah, the 12th November, the anniversary, the 550th anniversary, birth anniversary of the Babaji is going to be coming here, and inshallah. Never is like to open this corridor before that. And we have chosen a date, 9th November, you know, inshallah, we'll be inaugurating this site. ...4 acres of land. And you can see, this side is the India, the neighboring, and this is the Bainala, the river Ravi, and that was the Ketisab around it. So this is from where we took off. It was 28th November, when our Honorable Prime Minister Imran Khan came and inaugurated the groundbreaking ceremony. And then we had a big challenge. So this is a unique project where you can, which evolved itself while construction. It was not a like classical project where you spend 2 to 3 years for the feasibility study and designing it. But it evolved side by side. And challenge for us was to have the constrained timings and as well as to take care of the sensitivities of the Sikh religion. For which we brought in the Pranandan Committee of the Pakistan and also the global Sikh people, all the Sikh people, they were brought on board, they were shared with the architectural beauty, designing, the sensitivity, the sacred sites, and then we came up with a plan. So we brought everyone on board. So we came up with a plan. This is the international border, gentlemen. So we thought of making the border terminal because it was required. Before the Indians they come in and they should have a check over here. And then, in the phase one, it was about 6.8 kilometers of road, including the cattle creek and the crossings, till the road, Narowal Shakargarh, which you have just traveled on. 800 meters of bridge, that was a big challenge. On the river Ravi, 800 is a classical bridge, but if you add the approaches of Fair enough. So,
दूसरा जो उसमें दूसरा मेन पार्ट था वो था इसका जो पुल 800 मीटर का पुल क्लासिकल पुल 800 का उसके अगर अप्रोचेस पे ला रहे तो इट बिकम्स लाइक 1000 मीटर मतलब 1 किलोमीटर का पुल था दूसरा चैलेंज वाज 2.8 किलोमीटर ये जो बाबा जी गुरुद्वारा साहब है इसको हमने बहुत इलाबोरेट बहुत ही क्योंकि अब एक एफर्ट की तो हमने इसको 4 एकड़ से 408 एकड़ पे वी कवर्ड अप दिस एरिया आई शेयर अगली स्लाइड में आपसे एंड देन टू टर्मिनल्स इसकी और बॉर्डर टर्मिनल हाउएवर इनॉग्रेशन के बाद फेज टू में वी हैव थॉट ऑफ कि हम जो इसकी अकोमोडेशन बढ़ा दें अभी भी इसकी अकोमोडेशन इस अबाउट 3,000 से 4,000 लोगों के लिए हमने केटर फॉर किया इंशाल्लाह इनसाइड एंड आई शेयर विद यू कि हमने इसके अलावा भी किया है फिर फ्यूचरिस्टिक सर्विसेज हैं उसमें होटल हैं उसमें सेमिनार हॉल्स हैं उसमें अपार्टमेंट्स हैं वो फेज टू में है वो मैं आपसे शेयर करूँगा और ब्रिज एट जीरो पॉइंट तो जीरो पॉइंट में भी एक पुल की डिमांड आई है इंडिया की जानब से आपसे आई शेयर इन द नेक्स्ट स्लाइड दिस इज इंटरेस्टिंग स्लाइड ये थोड़ा सा गौर से देखिएगा जब हमने ये काम शुरू किया तो देयर ऑलवेज अ पॉजिटिव फोर्स एंड अ नेगेटिव फोर्सेस तो कुछ लोगों ने इतराज़ शुरू कर दिया कि जनाब आपने इस गुरुद्वारे की खेती साहब को इसके रेलिक्स को डैमेज नहीं करना या आप डैमेज करेंगे कुछ इस तरह की अप्रीहेंशंस आने लगे हमने इस गुरुद्वारे को पहले तो एक्सपेंशन में आपको बता दूँ ये 4 एकड़ पे था फिर एक आवाज़ आई कि जी ये 104 एकड़ था जब बाबा जी यहाँ पर थे आई एम टॉकिंग अबाउट 15th century 16th century तो हमने उसको डिग आउट किया रेवेन्यू से चेक किया तो पाकिस्तान के में जो भी 1947 में ये 26 कनाल और 4 मरले था जब जो गवर्नमेंट को मिला लेकिन गवर्नमेंट ने इसको 80s में जब एक्सपैंड किया इसको 4 एकड़ पे कर दिया अब हमने इसको 4 एकड़ से लेके हमने इस जिस जगह आप बैठे हुए हैं ये सारा मिला के 42 एकड़ अलहमदिल्ला इस वक्त ये गुरुद्वारा पाकिस्तान का सबसे बड़ा गुरुद्वारा है बिकॉज ये कंपेरिजन आपको शो किया हुआ है जस्ट सी दिस गुरुद्वारा नाम ये ननकाना साहिब है ये 14 एकड़ पे है और जो पंजा साहब है वो 4 एकड़ पे है और अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो एक्सक्लूसिव गुरुद्वारा है वो 42 एकड़ पे है और अगर आप पूरे कॉम्प्लेक्स की बात करें तो वो 10 times 408 एकड़ पे है ये मैं आपको बता रहा था सो ये वो जोन है जोन 1 अल्फा जो कि 42 एकड़ पे है जो कि एक्सक्लूसिव गुरुद्वारे का बहुत सेक्रेट साइट बन जाएगी जो कि आप इस वक्त बैठे हुए हैं इसके अलावा खेती साहब है जो कि हमें सिद्धू साहब ने भी कहा लिखा था कि जो बाबा जी की जो नेचुरल हैबिटेट है प्लीज़ उसको प्रिजर्व करें हमने उसके लिए 26 एकड़ इधर मुख्तस किए हुए हैं और उसके अलावा 36 एकड़ अगर आप टोटल करें इट्स अ वेरी मैजिक नंबर 36 26 42 ये 104 एकड़ बन जाता है तो अलहमदिल्ला हमने वो जो सेंसिटिविटी थी हमारे सिख भाइयों की अराउंड द ग्लोब 104 एकड़ गुरुद्वारे का इसी तरह इंटैक्ट होना चाहिए वो हमने वी रीलिफ्ट दैट हमने उसको अचीव कर लिया है ये वो रेलिक्स है अभी आप हमने ये साइट इसीलिए चुनी ताकि जो है हमारा डायरेक्ट ग्रुप आपके वेबसाइट पे वो कुआं साहब हैं 3 कुएं थे 1 2 इसके साथ एक छोटी कुई है तो 3 कुएं थे जिसको हमने प्रिजर्व किया है ये उनकी ग्रेव है और ये इवन कि हमने टू द लेवल जब भी गुरुद्वारा कंस्ट्रक्ट हुआ था उसके करीब एक दरख्त रखा गया था आम का उस आम के दरख्त को भी हमने बड़ा सीक्रेटली रिलीजियसली उसको प्रिजर्व किया है आफ्टर द ब्रीफिंग यू विल हैव अ चांस गेट डाउन आपको भी आपका बस फाइन होगा आप देखिएगा जाके इस सारी चीज़ें उसकी तरह प्रिजर्व की है टाइमलाइंस डेफिनेटली वी डिडंट हैव अ चॉइस हमारे पास चॉइस नहीं थी वी हैड दिस नॉन 12 नवंबर की डेट हमारे पास एक कंस्ट्रेंट था हमने अपनी रिवर्स प्लानिंग की है अल्हम्दुलिल्लाह वी आर मिड सितंबर आप देखें 15 सितंबर को हम पहुँचे हुए हैं और आई थिंक सिंह इज बिलीविंग परहैप्स आपने खुद देख लिया है कि अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ टचिंग फिनिशिंग विद फ्यू एक दो बिल्डिंग्स हैं जो कि जिसमें मीनार हैं जो कि ज़रा ज़्यादा इंट्रिकेट है वो इट विल टेक अबाउट अ मंथ उसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह वी स्टिल हैव अबाउट 45 डेज और हम इसको 45 दिन नहीं गिनते इसको हम आई एम टॉकिंग अबाउट 31st October 45 दिन 45 रातें हमने दिन और रात यू हैव नेवर सीन एक दिन है रात है वो दिन है हमने
three shifts have been made, 8-8 hours, in three shifts, 24/7, without break, this is being done. Alhamdulillah, that's why you have seen this. You have never seen this before. Definitely people are astonished. Alhamdulillah, itna, in such a short span, this much came up. ये था वो जीरो पॉइंट का आपने अपने मीडिया में अखबारों में काफी इसकी बातें सुनी होंगी अभी हम लेके जाएंगे आपको दिस इज द जीरो लाइन बॉर्डर है इंडिया वाले ये उनका छोटा सा गुरुद्वारा है वो यहां पर ब्रिज बनाने के लिए वो बजट थे क्योंकि ये इट्स एन ओल्ड बेड ऑफ रिवर रावी रिवर बूढ़ी रावी कहते हैं इसको इस जगह को तो वो देवर एप्रीहेंशन उनके कुछ थे कि जी यहाँ पर अगर आपने ऊंची सड़क या सड़क बनाया तो ये पानी रोक के हमारे साइड पे आ जाएगा और हमें हमारे बांध को खराब करेगा तो वी रिस्पेक्टेड दैट हमने कहा ठीक है इट केम अप सिल लिटिल लेट टाइम का हमने कहा ठीक है कि लेकिन इसमें थोड़ा सा डिस्बैलेंस ये है कि अपनी तरफ 68 मीटर का ब्रिज बना रहे और हमें कह रहे हैं 330 का बनाओ 330 मीटर इट टेक्स सम टाइम तो हमने उनसे रिक्वेस्ट की कि ऐसा करते इसको इनॉग्रेशन के बाद हम बना देंगे अभी हम फिलहाल स्लिप रोड बना लेते हैं तो वो अलहमदिल्ला हमने बना लिए आपको दिखाएंगे स्लिप रोड वो एग्री भी करके ठीक है अभी स्लिप रोड रख लेते हैं और अगले साल हम ब्रिज से ब्रिज को जोड़ देंगे ये था वो 0.1 झगड़ा आपने काफ़ी सुना होगा बार बार सो दिस इज दैट ये वो एक्चुअल आप देखिएगा ऑन ग्राउंड बना भी किया हमने यहाँ पर हमने रोक दिए सड़क ये पुल की जगह है और ये स्लिप रोड है तो इंशाल्लाह नॉन मेंबर को किसी यात्री को तकलीफ नहीं होगी वो बड़े आराम से जहाँ हमारी गोल्फ कार्ट्स और जिसको हम लोग कहते हैं कार्ड्स इलेक्ट्रिक कार्ड्स जहाँ से उनको लाएंगे टर्मिनल पे चेकिंग होगी और फिर आगे बसों में जाएगा शो ये टर्मिनल वन है दिस वाज दिस इज हाउ वी प्लान दिस इज हाउ वी ड्रीम के इस तरह हमारा बॉर्डर टर्मिनल होगा और अभी इस दिस इज इंटरेस्टिंग इसमें हुआ ये मेन हॉल है दीज आर द साइन हॉल्स वी टुक ऑफ विद 500 यात्रीज पहले बातचीत हुई उनके साथ तो 500 यात्रियों की थी बट देन वी वर टोल्ड बाय आवर नेबर्स कि नहीं जी आप 5000 पर डे प्लान करें अल्हम्दुलिल्लाह वी हैड द फ्लेक्सिबिलिटी हमने वो बात भी उनकी ऑनर की एंड वी हमने इसके अंदर थोड़ी सी अमेंडमेंट्स कर दी साथ साथ एज आई टोल्ड यू ये प्रोजेक्ट इज लाइक फ्लेक्सिबल साथ साथ इवॉल्व हो रहा है तो हमने क्या किया इन तीनों बिल्डिंग्स को इस डे टाइम टिल मिड डे 12 बजे तक ये सारे का सारा जाने के लिए होगा तमाम के तमाम काउंटर्स FIA वाले सिर्फ एंट्री के होंगे मिड डे के बाद जब यात्री वापस आएंगे वन डे यात्री ये सारे के सारे दे विल बी टर्न इनटू एक्सिट काउंटर्स तो हमारे पास अब अल्हम्दुलिल्लाह 76 काउंटर्स हैं अगर हम उनका निकाल दें तो हमने पूरा हिसाब लगाया है कि 5000 बंदा 4 से 5 घंटे में हम थ्रू कर देंगे सो वी गॉट अ चैलेंज ऑल्सो उसके अलावा हमें और चैलेंज दिया गया कि आप इसको देयर कुड बी एन ओकेजन स्पेशल ओकेजन जिसपे देयर कुड बी 10,000 एक हमने ठीक है व्हाट वी डिड हमने उसके अलावा वो थोड़े से मूवेबल काउंटर्स हमने उनके एचेस पे 76 एडिशनल काउंटर्स और बना लिए जो कि जब जरूरत पड़ेगी वहाँ पे फर्नीचर रख के उसको हम रन कर लेंगे हमने तमाम उसकी फाइबर ऑप्टिक्स बायोमेट्रिक्स सब कुछ ले कर लिया सो वी आर मीटिंग ऑल द रिक्वायरमेंट्स जी हाँ ये 76 तो पक्के परमानेंट हैं वो 76 इन टेबल को साइडों पे बनाए हैं ताकि जब जरूरत पड़ेगी हम मेज कुर्सी रख के हमने उधर बार मैट्रिक्स फाइबर ऑप्टिक सब ले कर अभी प्लान ऐसे है कि बाई 6 o'clock, 7 o'clock स्टार्ट एट द मिड डे उनको आना भी आने देंगे मिड डे के बाद स्टॉप हो जाएगा और फिर यात्रियों की वापसी शुरू हो जाएगी I'm coming. Ah, if you allow me, yes, please. So this is how we have come, mashallah. Now the reality is quite close to the dream. This is, abhi aapko dikhayenge, you will definitely appreciate our effort. Abhi aap dekhiye, hum achieve kar gaye hain, bilkul finishing pe pahunch gaye hain. Kuch granite lagne hain, kuch jagahon pe marble lagne hain. We have like I told you 45 days and 45 nights. ये एक छोटा सा इट्स अ 1 मिनट का क्लिप मे बी आपके लिए पॉसिबल ना होगा पूरा देखना तो हम आपको चाह रहे थे कि इस तरह थोड़ा सा वेदर की वजह से भी थोड़ा सा वीडियो में दिखा दें आइडिया दे दें थोड़ा सा
the border terminal. The bilkul zero point se 300 meter ke faasle pe, 350 meter ke faasle pe. Ye Indian parking side hai. Wo jo yatri aayenge yahan par utar jayenge electric cart se. पाकिस्तानी साइड है, फिर वो वहाँ से टर्मिनल से चेक होके यहाँ पर बसें खड़ी होंगी, आई शुड द बसेस व्हिच वी हैव चोजन, वो बसें यहाँ से उनको लेके आपको भी आई विल रिक्वेस्ट एक्सपीरियंस कीजिएगा जब वहाँ से वापस आए तो आपको वो लुक इस गुरुद्वारे को किस तरह हमने सामने से कोई कंस्ट्रक्शन नहीं की, बहुत खूबसूरत आपको राइट फ्रॉम बॉर्डर से आपको ये गुरुद्वारा साहब नजर आना शुरू हो जाएंगे और वो जो फीलिंग्स हैं उस यात्री की डेफिनेटली वो बढ़ती जाएंगी। हॉल है, इसके साइड पे काउंटर्स लगे हुए हैं, इसके ऑपोजिट साइड पर जो आपको कह रहा था एडिशनल काउंटर्स भी हमने केटर फॉर किए हैं। सर सब कुछ आपके साथ शेयर होगा एज पर रिक्वायर्ड, बैंक हो गया, एटीएम हो गया, एक्सचेंज वाला, फर्स्ट एड, फायर ब्रिगेड, इट्स अ ह्यूज प्रोजेक्ट और माशाल्लाह हम अब लैंडस्केपिंग पे पहुंच चुके हैं बिल्कुल फाइनल। सो द नेक्स्ट जनरल अंडरस्टैंडिंग दिस वाज अ बिग चैलेंज, अ किलोमीटर अबाउट 800 से 1 किलोमीटर का जो ब्रिज है दैट वाज इन अ शॉर्ट स्पैन और अल्हम्दुलिल्लाह 26 जून आई कैन शो यू हियर वी अचीव दिस इन द शॉर्ट स्पैन ऑफ 6 मंथ्स और देन वी चेक बैक अल्लाह के फजल से अल्लाह हैज बीन वेरी काइंड, हमने चेक किया हिस्ट्री में नेवर एवर पाकिस्तान की हिस्ट्री में तमाम नेशनल तमाम एजेंसी 1 किलोमीटर 800 मीटर का रावी पे या किसी भी दरिया पे इतना तेज ब्रिज नहीं बन सका, अल्लाह हैज बीन वेरी काइंड, अल्लाह ने हमें इस काबिल किया कि हमने इट इज 22 स्पैन ब्रिज, एक स्पैन 35 मीटर्स का है, 22 स्पैन्स हैं, रनिंग वाटर, द बिग चैलेंज वाज आवर नेबर्स व्हेनेवर देयर वर रेन्स व्हेनेवर उनको कहीं भी जब दिल करता था दे वुड ओपन द वाटर, पानी तेज हो गया, हमें काफ़ी चैलेंजेस, फिर फरवरी मार्च में अनप्रेसिडेंटेड बिल्कुल गैर मामूली बारिशें हुई जिसकी वजह से हमें काफ़ी चैलेंज था। आई एम जस्ट शेयरिंग माई लाइक आई वुड अप्रिशिएट टू शेयर माई यू नो हमारा 6 महीने कैसे गुजरे, जस्ट सी हाउ वी टुक ऑफ, सिर्फ 30-40 सेकेंड की एक हम पिक्चर्स के जरिए आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम किस तरह हमने ये टारगेट अचीव किया है। हमने मई नाला को ब्लॉक किया, बंद किया, फिर एक वक्त आया हमने रावी का भी मुंह मोड़ा है, ये हमें छोटा सा दिस वाज अ ब्रिज, हमें डिस्पोजेबल ब्रिज मिला था, हमने उसको इस्तेमाल किया। ये दिस इज़ द प्रेजेंट स्टेट ऑफ द ब्रिज, ये इस वक्त ब्रिज की प्रेजेंट स्टेट है अभी जो अभी आप देखेंगे। अब हमारे लिए एक और चैलेंज था बिकॉज वी वेंट अंडर द स्टडी, हमने इधर आपको पता है नंदीपुर में एक इंस्टीट्यूट ऑफ इरीगेशन रिसर्च इंस्टीट्यूट है, ये ब्रिज हमने फिर ये जगह हमने उधर मॉडलिंग करवाई एंड वी रैन द मॉडल फॉर अबाउट 50,000 क्यूसिक से लेके 4.5 लाख जो हमने क्यूसेक पानी चलाया, पर हमें पता लगा कि जो रावी जो यहाँ से टर्न लेता है इट्स इन द क्लोज प्रॉक्सिमिटी ऑफ द गुरुद्वारा साहब, लास्ट 100 ईयर्स की पूरी स्टडी की, फिर इसलिए फिर हमें उन्हें हुक्म मिला कि आप इस रावी के का मुँह मोड़े, उसके लिए भी वी अंडरवेंट एक कैनाल लाइक अ स्विस कैनाल ऐसे जस्ट सिम्बॉलिकली एक बड़ी सी 100 मीटर 300 फुट 20 फुट गहरी एक किनाल बनाई, आप देखिएगा अभी आपको तस्वीर में दिखाऊंगा, फिर हमने रावी का भी मुंह मोड़ दिया है और जब बारिशें जब ख़त्म होती हैं तो फिर यहाँ से हम रावी को बंद कर देंगे ताकि रावी उधर तंग ना करे, और इसी तरह एक नाला था, ये नाला जा रहा था, उस नाले को भी हमने इसका भी मुँह मोड़ के हमने रावी में डाल दिया, ये नाले को रावी में डाला है और ये देखिएगा ये रावी इधर से आ रहा है तो हमने अब ये रावी को एक रास्ता दिया है इधर से चलने का और यहाँ से हम इसको बंद कर देंगे। नाउ मूविंग टू द मेन कॉम्प्लेक्स जहाँ बैठे हुए, ये T2 कॉम्प्लेक्स है 408 एकड़ वाला,
ये 42 acres है जैसे मैंने आपको बताया था, ये 26 acres है, और ये जो रेड हाईलाइटेड है ये फेज वन में, ये अभी हम 9 November तक कर रहे हैं, और जो ब्लू है वो फेज टू में है जो कि हम सब्सिक्वेंटली इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। ये एक शक्ल हमने, फिर हमने 3D पे इंशाल्लाह इस तरह होगा फेज वन। यहां पर एक टेंट विलेज बना रहे हैं, इट्स वन ऑफ इट्स काइंड। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि 10,000 यात्रियों जिन्होंने वीजा लेकर आना है वाघा से या कैनेडा से या इंग्लैंड से, उनके लिए भी यहाँ पर हम मार्कीज लगा रहे हैं। वी आर नेमिंग इट अ टेंट विलेज। हम एक टेंट विलेज बना रहे हैं उन लोगों के लिए, ताकि यहाँ पर अगर वो 2 दिन 4 दिन 5 दिन रहना चाहें तो वो उनके लिए हम पूरी फैसिलिटी होगी, खाना पीना रहना टॉयलेट्स एवरीथिंग। और यहाँ पर हमने इनॉग्रेशन इंशाल्लाह 9 November को आपसे फिर मुलाकात होगी इनॉग्रेशन सेरेमनी में इंशाल्लाह ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर। तो ये हम यहाँ पर वो करेंगे, और ये हमारा गुरुद्वारा है। ये कुछ उसके 3D व्यूज़ हैं मैं आपसे। लंगर खाना इट्स अ ह्यूज वन अल्हम्दुलिल्लाह। हम स्ट्रेट वे एक बहुत बड़ा लंगर खाना जो कि अबाउट 2,000 से 2,500 लोगों को केटर फायर करेगा। मेडिकल सेंटर्स, दुकानें होंगी छोटी छोटी। सर आ जाओ, आ जाओ। दिस इज़ द स्टेट ऑफ अफेयर नाउ। प्लीज़ अगर आप इस तस्वीरों में, हम अल्हम्दुलिल्लाह हम आप देख लें कि वी आर वेरी नियर टू द कम्प्लीशन अल्हम्दुलिल्लाह। और कुछ जगह रह गई हैं, यहाँ से अभी आप यू जस्ट पास बाय दिस प्लेस। ये अंदर डॉर्मेट्री है, ये खिड़कियाँ, पंखे, सीलिंग, फॉल सीलिंग ऑफ द लंगर खाना। इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि हो सकता है यू मैट नॉट बी एबल टू हिट ऑन एवरी प्लेस, आप हर जगह पे ना जा सकें। जालियाँ, मतलब वी आर इन टू दी फाइनल डिटेल्स फिनिशिंग, जिसमें टाइलें, यू आर सिटिंग हेयर। आपके लिए हमने थोड़ा सा वैसे 2-3 दिन जल्दी भी किया है, ये टाइलें और ये कुछ जगह आपके रास्ते के लिए हमने ज़्यादा अच्छी की हैं क्योंकि आपको ताकि आने जाने में आसानी हो। और इंसिडेंटली सुबह इतनी तेज़ बारिश हुई है, काफ़ी हमारा प्लान थोड़ा सा ख़राब हुआ है, बट यू गेव अस टाइम, आप थोड़ा आराम से आए हैं तो हमें टाइम मिल गया चीज़ों को ठीक करने का। ये दिस वाटर टैंक, दिस जिस तरह एक हाउसिंग सोसाइटी होती है उसके उसी तरह ख्याल कर रहे हैं। वाटर टैंक है, पूरी सर्विसेज। एंड इंसिडेंटली यू मस्ट बी यू नो, आपको अच्छा लगेगा, इट्स मोर देन 1,000,000 square feet जो एक कनाल का घर हम बनाते हैं अपनी सोसाइटी में। एक कनाल का घर 5,000 square feet होता है सिर्फ, आपको पता है हाउ मच टाइम डज इट टेक। इसका जो कंस्ट्रक्शन एरिया है ना, अदर देन द ब्रिज, जो बिल्डिंग का एरिया है, इट्स मोर देन 1,000,000 square feet है। हंड्रेड्स ऑफ हाउसेज विच वी नीड, हमने इसको 6-8 महीने में जो के अभी बनाना था विद द कंप्लीट टाउन प्लानिंग के साथ, जिसमें सीवरेज भी है, वाटर सप्लाई भी है, स्टॉर्म वाटर भी है, फिल्ट्रेशन प्लांट्स हैं, वाटर टैंक है, एवरीथिंग, सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट, मतलब वी हैड टू डू लाइक अ पूरा छोटा सा शहर इन दिस 8 से 10 महीने में हमने। और अल्लाह हैज़ बीन वेरी काइंड, हमारी टीम ने हिम्मत की है। ये हमारे गुरु साहब जो यहाँ के ग्रांथी हैं, जो कि हमारे गोविंद सिंह हैं, जो कि यहाँ के रखवाले हैं, अल्लाह हैज़ बीन वेरी काइंड, इनका इतना प्यारा सा बंगला बन गया है, ये तैयार कर दिया हमने। ये आप देखिएगा ये व्यू, हम अब उस ड्रीम को रियलिटी में ला रहे हैं। ये हमने सड़कें बना ली हैं, ये वो प्रोमिनेड है जो मैंने आपको दिखाया था, यहाँ पर लोग उतरेंगे यात्री और यहाँ से एंटर हो जाएंगे। ये सिक्योरिटी रूम्स हैं 2, जहाँ पर उनका बायोमेट्रिक्स होगा, चेक होगा। ये फेज टू वाली जगह है, यहाँ पर टेंट विलेज बनेगा। ये खेती साहब, हमने इसका नाइट, यू मस्ट हैव सीन लाहौर में, पुराने लाहौर में जिस तरह उन्होंने नाइट डेकोरेटिव लाइटिंग की है, हमने इधर भी प्लान की इंशाल्लाह। आप इट्स विल बी कम्प्लीटेड, आप देखेंगे 9 November के बाद रात को इसका व्यू would be quite close to this one। और ये खेती साहब है साथ 26 acres वाली, जिसमें हमने बाबा जी की, जो बाबा जी अपने दौर में किया करते थे, जिसके अंदर ये ऑर्चर्ड है, इसमें ऑरेंज, लेमन, गावा, अमरूद का था, फिर ये गजेबो है, फिर ये फेंस के साथ पौधे हैं, फेंस के साथ साथ हम पौधे लगा रहे हैं 3 किस्म के। ये आप देखिएगा सारी, अभी लैंडस्केपिंग शुरू हो चुकी है। जा भाई, रोड्स, नाइट वर्क, ये रोड्स हैं, नाइट वर्क, ये सिर्फ आपको जस्ट ट्राइंग टू
वो साहब आराम से नहीं, इट वॉज नॉट लाइक दैट. वो हो सकता था बट अगर दो साल या एटलीस्ट जो मैंने चेक किया इट्स अबाउट तीन से साढ़े तीन साल का प्रोजेक्ट था ये, जो कि हमें वी हैव टू ब्रेक इट डाउन टू द 10 मंथ्स. इस वजह से हमने वी हैव ब्रॉट इन नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्टर्स ताकि पैरेलल एक्टिविटी कोई काम एक ठेकेदार एक जगह ना करे, 70-80-100 कॉन्ट्रैक्टर्स हो और हर काम साइमल्टेनियसली हो. ये हम इंशाल्लाह रस्ते में वो यात्रियों के लिए बैठने की जगह होगी, फिर ये फैंसी ग्रिल होगी, बसेज हम वही हायर कर रहे हैं जो कि आपने देखी है उधर मेट्रो में चलती हैं, लो लेवल होता है ताकि यात्रियों को बैठने में आसानी हो, खड़े होने वाले खड़े हों. फिर इलेक्ट्रिक कार्ट होगी, इसका जो फ्लो है ट्रैफिक फ्लो आपको दिखाना चाह रहा हूँ थोड़ा सा, इफ़ यू जस्ट बेयर विद मी. ये यहाँ से इंडियन यात्री आएंगे, दरमियान में फेंस लगी होगी, ये जो रेड है ये सारा फेंस है, जो इंडियन यात्री होंगे वो दे विल बी रिस्ट्रिक्टेड टू दी दिस एरिया, और जो पाकिस्तानी यात्री होंगे वो यहाँ पर अपनी पार्किंग, यहाँ पर बायोमेट्रिक्स होंगे, इंडियन यात्री के बायोमेट्रिक्स उधर होंगे. बहुत इलैबोरेट सिस्टम बन रहा है, हर यात्री एवरीवन हुज एंटरिंग द गुरुद्वारा उसको अपने अंगूठे के फिंगरप्रिंट्स देने होंगे ताकि वो दूसरी साइड से जब निकलने लगे तो प्रोटेक्ट हो जाए, ताकि इंडियन पाकिस्तान आपस में तो हमेशा जहन में आता है कि ये प्रॉब्लम टू मैनेज. उसके बहुत मीटिंग्स हो रही हैं और सारी एजेंसीज के साथ बैठ के वो काम हो रहे हैं. फैसिलिटेशन सेंटर्स हैं, बहुत इलाबरेट सिस्टम है, पूरी एक ONM ऑपरेशन एंड मैनेजमेंट की कंपनी रेज की गई है, की जा रही है, सो दैट इसको जो नॉन मेंबर के बाद इसको मैनेज कैसे कर रहे हैं. इट विल बी रन इन अ वेरी इलाबरेट सिस्टम जिसमें इसकी सर्विसेज, सफाई, हेल्पर्स, पुशर्स, मेडिकल, फायर ब्रिगेड, हर चीज इसकी केयर हो रही है. ये देखेंगे मैं आप जस्ट बायोमेट्रिक सिस्टम, evacuation system, video surveillance, पूरा command and control center बन रहा है जिसपे मुकम्मल इलाके का जितने कैमरे होंगे वो कंट्रोल होंगे. फिर हमें वी आर वेरी यू नो थैंकफुल टू द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, हमारे डी सी साहब यहाँ बैठे हैं, यू नो दे आर गिविंग अस दी मेडिकल सेंटर, रेस्क्यू, फायर टेंडर्स, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, इन्होंने अपनी तैयारी कर ली है. जैसे बिजली के लिए हम ये थोड़ा सा हमने एक फिल्मी बनाया कि 9 नवंबर को ये कैसे दिखेगा, क्योंकि अभी आप जल्दी लाते हैं थोड़ा कुछ शोर कि 9 नवंबर को ये कैसे लगेगा इंशाल्लाह. ग्लोबल ये लग रहे हैं आप देखेंगे जो जो चीज़ आपने नोट करें प्लीज ट्राई टू सी इट देयर. This is how we receive it to happen. The fence is side of it. Inshallah. Allah be kind. As you know. यात्रियों के बीच पैदल हमें एक रिक्वेस्ट आई थी कि इंडियन सिख भाइयों ने कहा कि हम जज्बाती हैं, हम पैदल आइए वहाँ से, तो पैदल लोगों के लिए अलग फुटपाथ और उनके लिए चलने की जगह अलग बनाई गई. यहाँ पर उतर जाएंगे, यहाँ से हैंडल हो जाएंगे और किसे खाओ इंशाल्लाह काम आ. तो पाकिस्तानी साइड है, यहाँ पर दुकानें होंगी जो कि उसमें आम रोजमर्रा की चीज़ें, सोवेनियर्स सिखाने के लिए, पाकिस्तान के सोवेनियर्स, यहाँ का कल्चरल पंजाब का और स्कूल का पूरी एक दो शॉप हमें रखनी है स्टार्ट में. सर ये कंडा साहब भी बन चुके हैं, आप देखिएगा ये भी 15-20 मिनट्स, इसके बाद आप घूम के देखिए सामने गोभी पर चढ़ के खेती बनी हुई है उसी तरह. ये टेंपल है इंशाल्लाह इसी तरह बनेगा. ये अभी नाउ कम टू द रियलिटी, लेट्स सी व्हाट वी हैव अचीव्ड टिल नाउ. ये इंडिया इस वक्त काम कर रहा है लेकिन स्क्रीन उनकी थोड़ी सी रिलैक्स है, बट अभी ये उन्होंने ये हमारा यहाँ से बॉर्डर शुरू होता है
this is what ye mere ka kal ki hai. We are trying to show ki hum kitna achieve kar chuke hain. Pehle aapko dikha diya wo, ab dekhiye zara. Enjoy kar sake, relax kar sake, unko rehne ki problem na ho.